हेलो फ्रेंड्स, क्या आपको नी में क्रैकिंग साउंड या कट कट की आवाज़ फील होती है? इसका मेन जो रीज़न है वो कॉन्ड्रोमेलेसिया होता है। मतलब आपके जो कार्टिलेज है उनकी सॉफ्टनिंग होना स्टार्ट हो गई है। इसको प्रिवेंट करने के लिए सबसे पहले आपको लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन करना पड़ेगा। इसके अलावा सेकंड थिंग है, आपको अगर वेट ज़्यादा है तो वेट रिडक्शन करना पड़ेगा। और थर्ड एंड मोस्ट इम्पोर्टेंट, एक्सरसाइजेज आपको आपकी डेली रूटीन में ऐड करनी रहेगी। इससे ये काफ़ी हद तक ठीक हो जाएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।